जय हिंद। शुरुआत करते हैं आज टैपिंग्स मिसफायर 3 की। जी हां, काफी दिनों से हम लोग चर्चाओं में थे कि मिसफायर 3 का पहला एपिसोड कब आ रहा है। तो लीजिए, हम आपके साथ हैं, आपके समक्ष हैं टैपिंग्स के मिसफायर 3 के साथ। और मैं आपके पास जो लेके आया हूं, जिन विभूति के साथ हम पहला इंटरव्यू इसमें कर रहे हैं, वो है श्री प्रकाश सुमन ध्यानी जी। प्रकाश सुमन ध्यानी जी की अगर मैं बात करूं तो लड़कों से लेकर और आज के समय में जितने भी हमारे वरिष्ठ कार्यकर्ता, जितने भी बीजेपी के हैं, चाहे उत्तराखंड क्रांति दल के हैं, चाहे राज्य आंदोलनकारी रहे हैं, उन सभी के साथ परस्पर वैसे ही संबंध हर कोई रिलेट कर सकता है। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि किसी समय में जब उत्तराखंड में छात्र नेता को एक उनका वर्चस्व था, उस समय एबीवीपी को उनकी जगह, यानी कि उनके लिए एक धरातल मौजूद कराने वाले जो व्यक्ति थे, उनके साथ हम आज इंटरव्यू कर रहे हैं और जानेंगे कई सवालों के जवाब। आप लोगों के तहत जो सवाल हमारे पास आए हैं, कल हमारे पास कई सारे सवाल आए थे, उनमें से मैक्सिमम जो क्वेश्चंस थे वो लगभग एक ही जैसे थे। और वो सवाल जब मैं पूछूंगा तो शायद आप लोगों को भी ये लगेगा कि हाँ भाई, ये सवाल तो मेरा है। नहीं साहब, ये सवाल कई सारे लोगों के थे। आज हम प्रकाश सुमन ध्यानी जी से उन सवालों के विषय में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है ध्यानी जी, आपने हम लोगों को समय दिया, आपका बहुत बहुत आभार। धन्यवाद, आपने मेरे लिए समय दिया, मैं आपका आभारी हूं। और मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए जितना मेरे से हो पाएगा बिल्कुल तत्पर हूं। मुझे लगता है कि आपके क्वेश्चन उत्तराखंड के डेवलपमेंट के लिए होंगे, उत्तराखंड की चिंताओं को लेकर के होंगे, और ये प्रश्न शाश्वत प्रश्न है। और हर आदमी जो सामाजिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में है, उसके पास उन प्रश्नों का आंसर होना चाहिए। जी सर, तो सबसे पहली मैं शुरुआत करता हूं उस समय की जब आप लड़कपन में थे और जब आप देहरादून के कॉलेज में थे। यूपी का समय था सर, और ये कहा जाता था, हमने तो केवल सुना है कि यहां पर जब इलेक्शन होते थे छात्र नेताओं के, उस समय यहां पर गोलियों की आवाजें भी सुनाई देती थी। ऐसा होता था क्या सर? मैं 70 में देहरादून आया। मैंने 10वीं पौड़ी गढ़वाल के रिखणीखाल से करी। वो स्कूल हमारे परिवार ने बनाया था। और उसके बाद मैं 11वीं में सहारनपुर आया और उसके बाद 12वीं में देहरादून डीएवी कॉलेज में आया। उस समय बांग्लादेश का एपिसोड चल रहा था। शेख मुजीबुर रहमान को हिंदुस्तान सपोर्ट कर रहा था, बांग्लादेश के स्वतंत्रता का आंदोलन चल रहा था। हम लोग डीएवी कॉलेज में गए थे और उस समय जो छात्र संघ की राजनीति थी वो बड़े खतरनाक मोड में थी। देहरादून में देश के नहीं विदेश के लोग भी पढ़ते थे, और हायर सेकेंडरी तक का तो देहरादून तब एजुकेशन हब था। सबसे बड़ा डिग्री कॉलेज यहाँ का डीएवी कॉलेज होता था। और वो डीएवी कॉलेज में ऐसा नहीं केवल लड़ाई झगड़े होते थे, बड़े बड़े एकेडमिशियन यहाँ आते थे, लेक्चर भी देते थे। लेकिन हाँ, छात्र संघ को लेकर के, मुद्दों को लेकर के लड़ाई झगड़े भी होते थे। एक संक्रमण काल था कि एकेडमिक एजुकेशन का वर्चस्व होता है या लड़ाई झगड़े की राजनीति का वर्चस्व होता है। वो समय था, उस समय को हमने देखा। और उस समय के बावजूद, उस लड़ाई झगड़े के बावजूद, उस समय यहाँ एकेडमिक जो एजुकेशन थी वो भी बरकरार थी। और इसीलिए पूरे, कम से कम गढ़वाल में तो देहरादून डीएवी कॉलेज का बड़ा हाथ था। और आज किसी भी पार्टी के पास, किसी भी क्षेत्र में, जो उत्तराखंड आज मैं समझता हूँ देश की जो ह्यूमन रिसोर्स है उसमें सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट उत्तराखंड ने किया, और उसकी सबसे बड़ी देन देहरादून है। सर, ये आपने बिल्कुल जो आपने बात करी, शायद मेरा आगे आने वाले क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन था, लेकिन मैं उसे थोड़ा पहले ले आता हूँ। पहली तो एक चीज बड़ी इस आपकी बात से क्लियर हो रही है कि उत्तराखंड या देहरादून की अगर हम बात करें तो जिसको बोले एजुकेशनल एक्सीलेंस की तरफ था, और हायर सेकेंडरी ज्यादा उसमें प्रेवलेंट थी क्योंकि उतने कॉलेजेस नहीं थे, उतनी यूनिवर्सिटीज नहीं थी।
तो आज के समय में जो यहां पर पढ़ाई हो रही है, या आज के समय में जितना सोशल अफेयर्स में वो बच्चा जो कि उस समय डीएवी या किसी और भी जगहों से वो अपनी एजुकेशन पूरी करता था और सोशल अफेयर्स में रहता था, देहरादून जाना जाता था, अब वो नहीं है। पहली बात तो इस पे मेरा क्वेश्चन आधारित है कि क्या इस तरीके की कुछ परिस्थितियां चेंज हुई हैं, अपने आप हो गई हैं, या करवाई गई हैं? नहीं, क्या हुआ कि जब उत्तराखंड राज्य बना तो अचानक भार आ गया और देहरादून पे, और अपेक्षाएं बहुत बढ़ गई। इंफ्रास्ट्रक्चर उस हिसाब से नहीं बढ़ पाया। हमने 50,000 करोड़ रुपए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लोन लेकर के कर्मचारियों की तनख्वाह दी। यूपी के साथ बंटवारे के जो मुद्दे थे वो आज तक भी हैं। उस समय बहुत ज़्यादा थे, पैसा था नहीं, और जो डेवलप राजधानी होने की वजह से जो डेवलपमेंट था वो हैपजर्ड हो गया। सबसे पहले टाउन प्लानिंग की जरूरत थी, सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की जरूरत थी, लेकिन परिस्थितियां ऐसी थी कि राज्य चलाएं या इन चीज़ों पे ध्यान दें। मैं समझता हूं कि राज्य चलाने पे तो ध्यान दिया गया, इसलिए आज हम 20 साल बाद भी राज्य तो चल रहा है, लेकिन जो विजन था उसमें उस समय उस विजन में थोड़ा सा ये देखने में कमी रही कि आज से 20 साल बाद देहरादून की क्या स्थिति हो जाएगी यदि उस समय टाउन प्लानिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी ध्यान दिया जाता, और एजुकेशन हब के लिए एक अलग से कोई स्पेस छांट करके वहाँ इंस्टीट्यूशनल एरिया बनाया जाता, तो मैं समझता हूँ कि हम एजुकेशन हब की तरफ हायर सेकेंडरी तक तो अभी भी है, लेकिन जो हायर एजुकेशन है या टेक्निकल एजुकेशन है या हेल्थ एजुकेशन है, उसके लिए एक यदि इंस्टीट्यूशनल एरिया होते तो ज़्यादा अच्छा होता, और आज देहरादून का कुछ और ही नक्शा होता। ठीक है सर, ये देखिए बात से जो हमारे आगे के सवाल हैं, जो हमारी पब्लिक है उसके जो सवाल है वो लगभग उसके साथ में जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगले उस पर मैं जाना चाहूंगा। देखिए, आपने एजुकेशनल हब की बात करी। संभवतः उस समय की एजुकेशन, क्यों मैं सोशल बोल रहा हूं, क्योंकि एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ, एक नहीं कई आंदोलन हुए। उत्तराखंड राज्य आंदोलन हुआ, स्टूडेंट्स ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। आप उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारी रहे, कई बार जेल गए, और वरिष्ठ उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारियों में आज के समय में आपका नाम है। और ऐसे लोग जिन्होंने हर तरह की लड़ाई लड़ी, चाहे वो सत्याग्रह की हो, चाहे आवाज उठानी हो किसी की तरफ, दृढ़ता से आवाज उठानी हो, या यूं कहें कि जिसको उस समय के लोग बोलते थे असभ्य तरीके से आवाज उठानी हो, हर तरह से आवाज उठाने वाले लोगों में से आपका नाम रहा है। आपको जबरन पकड़ के भी जेलों में ले जाया गया है। मैं आपसे जानना चाहता हूं सर, उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारी की वजह से, और स्टूडेंट आप उस समय रहे थे, पहला, उत्तराखंड राज्य आंदोलन के लिए मुद्दे क्या थे उत्तराखंड को बनाने के लिए, और ऐसा क्या हुआ कि स्टूडेंट्स, देखिए आज भी कई सारे मुद्दे उठते हैं लेकिन स्टूडेंट जुड़ता नहीं है, उस समय कैसे जुड़ गया, इतने सारे लोग कैसे जुड़ गए उस आंदोलन से, क्या हुआ ऐसा? दो बातें थी जी। एक बात आपने कहा मुद्दा क्या था, दूसरी बात भावना क्या थी। भावना ये थी कि उत्तराखंड में टफ भौगोलिक परिस्थितियां हैं, यहाँ जीने के साधनों का अभाव है, और जो प्लानिंग पूरे देश में होती है वो आबादी को लेकर होती है, मुंड गिने जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश के साथ हम थे, उत्तर प्रदेश में घनी आबादी है, उत्तराखंड में क्षेत्रफल ज़्यादा है, आबादी कम थी, तो प्लानिंग का जो पैसा है वो तो मुंड गिन के दिया जाता है, आबादी को देख के दिया जाता है सर। नहीं तो, पर उस समय तो बहुत ज़्यादा था ना, क्योंकि जितना कानपुर की अकेली आबादी उतने पूरे उत्तराखंड की आबादी थी, जितना कानपुर तत्कालीन। तो वो भावना तो ये थी कि हमारे साथ अनजस्टिस हो रहा है, फंड जितना हमारे पास आने चाहिए उतने आ नहीं रहे हैं, इसलिए हम स्पेशल हिल स्टेट मांग रहे हैं। तो भावना तो ये थी। और तत्कालिक मुद्दा ये था कि उस समय उत्तर प्रदेश ने बैकवर्ड क्लासेज के लिए जो एडमिशन इंस्टीट्यूशन में है उनमें रिजर्वेशन किया, लेकिन उत्तराखंड एक बैकवर्ड स्टेट नहीं है, बैकवर्ड डोमिनेटेड स्टेट नहीं है, उत्तराखंड तो सबर्न स्टेट थी। सर किस तरह की आप बोल रहे हैं भौगोलिक परिस्थितियों में ऐसी थी कि लोगों को परेशानी होती थी, आज भी होती है, लेकिन एक थोड़ा सा आप ये बताएंगे कि उस समय किस तरह की परेशानी होती थी, ताकि दर्शक भी ये जान सके कि भाई परेशानी एक्चुअली होती क्या है। देखिए उस समय एक तो लखनऊ बहुत दूर था और हमारा रिप्रेजेंटेशन बहुत कम था, 19 सीटें थी,
तो उस हमारे 19 सीटों की कोई अहमियत वहाँ नहीं थी। बहुत रह रह करके एक ही, ज्यादा से ज्यादा दो, एक गढ़वाल से और एक कुमाऊं से, वो भी एक कैबिनेट मिनिस्टर बनता था, एक राज्य मंत्री बनता था। बहुत दूर था। आम आदमी को पिथौरागढ़ और चमोली से वहां जाना या उत्तरकाशी से वहां जाने में दिक्कत होती थी। तो जब वहां जाने में दिक्कत होती थी और वहां हमें कोई नहीं मिलता था और हमारे को कोई अपना नहीं लगता था, वो लोग हमारी बात समझ नहीं पाते थे क्योंकि उनकी परिस्थितियां अलग थी और हमारी परिस्थितियां अलग थी। तो एक दुराव सा हो रहा था और ये लग रहा था कि हमारी आवाज लगातार जाने अनजाने दब रही है। जीवन शैली बिल्कुल अलग थी उस समय। बिल्कुल जीवन शैली अलग थी। या हम मई के और जून के महीने में भी, जैसे आपने पहन रखी है ये एक बास्केट पहन के जाते थे, वहां गर्मी हो रही थी, ये फुल स्लीव का कुर्ता या कमीज पहनना भी दिक्कत था। और आने जाने में किस तरह की परेशानियां थी? आने जाने में 4-4 दिन लग जाते थे। गाड़ियां होती थी? आंदोलन के समय में गाड़ियां थी इतनी कि गांव से लोग आ पाए? या गाड़ियां जितनी आबादी थी उस हिसाब से थी, लेकिन फिर भी फ्रीक्वेंट तो नहीं थी, आज की तरह फ्रीक्वेंट नहीं थी। सड़कें भी इतनी अच्छी नहीं थी। मैं एक हल्का सा एक आइडिया अगर लेना चाहूं, पिथौरागढ़ से देहरादून या उत्तरकाशी से देहरादून आने में कितना समय किसी व्यक्ति को लग सकता था उस समय? उस समय तो देखिए, एक तो गाड़ियां फ्रीक्वेंट नहीं थी और बसों का एक टाइमिंग था। उस टाइम में पूरा दिन लगता था उत्तरकाशी से यहाँ आने में। उत्तरकाशी से? हाँ, पूरा देहरादून आने में। फिर यहाँ से वो ट्रेन पकड़ेगा, फिर लखनऊ जाएगा, फिर 2 दिन वहाँ रहेगा, फिर 2 दिन में के बाद 1 दिन में देहरादून आएगा, फिर उत्तरकाशी जाएगा। पिथौरागढ़ के लिए भी वही हाल था, चमोली के लिए भी वही हाल था। तो ये दिक्कतें थी उस समय। अच्छा, तो सर अब इससे थोड़ा सा आगे चलते हैं जी। उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारी के साथ में आप भाजपा को बनाने वाले लोग थे, उनके जो फर्स्ट मेंबर्स थे उनमें से आप एक हैं। अब उत्तराखंड राज्य आंदोलन और भाजपा की नजर में उत्तराखंड अब मैं राज्य आंदोलनकारी की नजर से नहीं बोल रहा हूं सर, भाजपा के नेता की नजर से उत्तराखंड राज्य आंदोलन क्या था? क्या भाजपा कभी उसके पक्ष में थी? योगदान उसका था, नहीं था? इसके विषय में कुछ बताएं। देखिए, पहली बात तो यह है कि आपको, जब भाजपा की आप बात कर रहे हैं, तो भाजपा तो 1980 में बनी। उससे पहले जनता पार्टी थी, उससे पहले जनसंघ था। तो जनसंघ और जनता पार्टी के टाइम में जो जनसंघ घटक बाद में भारतीय जनता पार्टी बना, पहले हम बड़े राज्यों के पक्षधर थे, छोटे राज्यों के पक्षधर नहीं थे। लेकिन 80 के दशक में 87 से, जबकि वेंकटरमन इस देश के राष्ट्रपति थे, तो हमने पहली बार अपने को छोटे राज्यों का पक्षधर बनाया। और जब छोटे राज्यों का पक्षधर बनाया तो हम लोग 3 लोग गढ़वाल, 3 लोग कुमाऊं और 3 लोग प्रदेश के थे, जिसमें कल्याण सिंह जी और कल्लाद जी भी थे, मैं भी था, यहाँ से मोहन सिंह गांवासी थे और देवेंद्र शास्त्री थे। उस समय प्रदेश में हम लोग पदाधिकारी होते थे। तो एक 8-10 लोगों का प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल को गया था कि उत्तराखंड राज्य बनना चाहिए। ये 87 की बात है। तभी हमने, जब छोटे राज्यों के पक्षधर हो गए, जनसंघ छोटे राज्यों के पक्षधर हो गई, भारतीय जनता पार्टी छोटे राज्यों के पक्षधर हो गई, भाजपा भी हो गई थी छोटे राज्यों। भाजपा 87 में हो गई थी। और इसी के लिए हम एक मेमोरेंडम लेकर के राष्ट्रपति जी को मिले थे। वेंकटरमन राष्ट्रपति थे, उसने इलस्ट्रेटेड वीकली ने फर्स्ट पेज में दिया था द रियल स्टेट, और हम लोगों की फोटो थी, तो द रियल हीरोज जिसे कहते हैं, तो वो था। और भाजपा ने अपने को पक्षधर जब बना दिया तो फिर हम लोगों को खुल के उत्तराखंड राज्य के लिए खेलने का मौका आ गया। तो मैंने उससे पहले आप दब के आवाजें उठाई। ऐसा है ना, पार्टी प्रो उत्तराखंडी की बात अलग है और पार्टी के एक व्यक्ति की बात अलग है। और पार्टी के स्तर पे छोटे राज्यों के पक्षधर हम तब तक नहीं हो सकते थे जब तक हमारी पार्टी ने किया नहीं। व्यक्तिगत रूप से हो सकते थे, यानी व्यष्टि रूप में हो सकते थे, समष्टि रूप में नहीं हो सकते थे। और तभी हमने बनांचल, उत्तरांचल और झारखंड, ऐसा झारखंड को तो हमने बनांचल कहा। हाँ। और छत्तीसगढ़ उत्तराखंड का है, ये राज्य का उत्तरांचल हमारा इशू था, उत्तराखंड नहीं था, उत्तरांचल। और उसको संघ से लेकर और बीजेपी तक ने स्वीकार किया। यानी राज्य आंदोलन तो 1993 में शुरू हुआ, लेकिन भाजपा ने 87-88 में उत्तरांचल का पक्षधर कर दिया था। और इसमें बहुत बड़ा योगदान जो आरएसएस के तत्कालीन
विभाग जो तत्कालीन प्रांत संयोजक थे, प्रांत के कार्यवाह थे, डॉक्टर नित्यानंद जी, जो डीबीएस कॉलेज में उसके ज्योग्राफी के हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे। अच्छा। उन्होंने इस पे एक पुस्तक भी लिखी और हम लोग उनके साथ थे। और उन्होंने सबसे पहले जो है भाजपा और संघ को उत्तराखंड राज्य का पक्षधर बनाने में बहुत बड़ा योगदान था उनका, जिन्होंने कि उत्तरकाशी के भूकंप में आपदा पीड़ित संघर्ष समिति बनाई। रहने वाले ब्रज प्रदेश के थे, आजीवन ब्रह्मचारी थे, कभी शादी विवाह नहीं किया, पूरा जीवन उनके उत्तराखंड के हितों के लिए लगा और रिटायरमेंट के बाद अपना आश्रम बना के मनेरी में रहते थे। चलिए सर, ये तो बात हो गई। अब भाजपा में ही थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। कई सवाल, ये सवाल हमारे कई स्टूडेंट्स से भी आए हैं, कॉलेजेस के स्टूडेंट हैं, भाजपा के कई जो कार्यकर्ता हैं या जो हम बोलें कि एबीवीपी के हैं, या जैसे कि हमारे कुछ बच्चे हैं जिन्होंने वहां पे किताबें भी लिखी, मैं आपके साथ वो किताबें भी शेयर करूंगा। तो भाजपा के मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि आपकी आवाज जो है इसमें से ठीक आ रही है। बिल्कुल ठीक आ रही है। तो भाजपा में क्या हुआ कि भाजपा की एक आइडियोलॉजी जो थी वो अपने आप को कांग्रेस या किसी और ऐसे दल से जो कि राष्ट्रवाद की तरफ नहीं जाता था, राष्ट्रवाद की चेतना को अपने अंदर सम्मिलित करके नहीं चलता था, उससे अपने आप को थोड़ा भिन्न प्रूव कर चुकी थी। और हुआ कुछ यूं कि कुछ अभी हाल ही के फिलहाल में अगर उत्तराखंड की बात करें तो भाजपा में कांग्रेस के वो लोग जिनके अगेंस्ट पूरी पब्लिक लड़ती रही, सारे कार्यकर्ता लड़ते रहे, वरिष्ठ कार्यकर्ता लड़ते रहे, वो भाजपा में आते हैं और भाजपा में वो मंत्रिमंडल में भी शामिल हो जाते हैं, भाजपा में उनको आते ही टिकट मिलते हैं। तो ऐसे में क्या जो पुराने कार्यकर्ता हैं या जो वो लोग जो कि समझते थे कि हाँ कहीं ना कहीं अब उनका भी कहीं ना कभी नंबर आएगा, उन लोगों के साथ एक तरह का छलावा नहीं हुआ? देखिए, एक प्रकृति का नियम होता है, जब आदमी पैदा होता है, बच्चा पैदा होता है, वो बिल्कुल निर्बोध और सुकोमल और निश्चल होता है। जैसे जैसे वो बड़ा होता है तो सांसारिक विषय वासनाओं में वो डूबता रहता है। जब वो जवान होता है तो उसको दो धाराएं मिलती हैं, या तो अपना जीवन सात्विक रखते हुए और दिव्यता की ओर बढ़े, या ये वो सांसारिकता की ओर विषय वासनाओं में बढ़े। 1925 में आरएसएस की स्थापना हुई, 1952 में जनसंघ की स्थापना हुई और तब जनसंघ अपने शैशव काल में था। 1967 में पहली बार हमने संवित सरकारें बनाई और उन लोगों के साथ मिलकर के बनाई जो हमारी विचारधारा से मेल नहीं खाते, लेकिन देश को आगे बढ़ाने का, राजनीति को ठोस विकल्प देने का मुद्दा था, तो हमने अपने आइडियोलॉजिकल विरोधियों के साथ भी सरकारें बनाई। वो कितने दिन चली और कितने दिन नहीं चली, लेकिन वो जो पहला प्रयोग था और किसी हद तक सफल रहा। उसके बाद 77 का आया, जब 12 जून 1975 को जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा ने इंदिरा जी के खिलाफ एडवर्स जजमेंट दिया तो देश में इमरजेंसी लग गई। इमरजेंसी की जो अट्रोसिटीज हैं उनके हम तो खुद भुक्तभोगी हैं। उसके बाद ये लगा कि देश में कोई आगे इमरजेंसी न लगा सके और देश को फिर परतंत्रता की ओर न ले जा सके, इसलिए तमाम विचारधाराएं जो जिनसे हम आइडियोलॉजिकल मेल भी नहीं खाते, जनता पार्टी हमने बनाई। लेकिन एक बार, और उसी तरह जो आप आज बोल रहे हैं कि कांग्रेस के काफी सारे लोग आ गए, तो उसमें मैं इसलिए बोल रहा हूं कि देखिए, जब हमने संवित सरकारें बनाई, फिर संवित सरकारें टूटी, हमारी आइडियोलॉजी तब भी वही थी और टूटने के बाद भी वही। पर सर वो लोग उस समय पार्टी तो अलग थी ना, वो तो आपके साथ मिलकर उन्होंने सरकार बनाई। 77 में तो हम एक पार्टी थे, जनता पार्टी में विलय कर दिया था। तो क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो लोग आए हैं इन्होंने आपकी आइडियोलॉजी को अंगीकार कर लिया है? मैं उसी पे आ रहा हूँ। देखो, तब भी जब हम 80 में अलग हो गए जनता पार्टी से और हमने भारतीय जनता पार्टी बना दी, तब भी हमने अपनी आइडियोलॉजी नहीं छोड़ी। तो जब हम दलों के साथ विलय कर दिया, दलों के साथ समझौता करे, तब हमने अपनी आइडियोलॉजी नहीं छोड़ी। तो आज तो जो आ रहे हैं वो हमारे दल में आ रहे हैं ना, ये सोच के आ रहे हैं कि हम भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी को स्वीकार करेंगे। जो स्वीकार करेगा वो रम जाएगा, बस जाएगा, यही का होकर रह जाएगा। जो नहीं कर पाएगा वो छिटक के दूर हो जाएगा। चलिए, लेकिन यदि पार्टी बढ़ानी है, परिवार बढ़ाना है,
तो ये समझौते करके और उनकी धारा में नहीं अपनी धारा में उनको ला सके तो गंगा जी में तो जितने खाले नाले पड़ते हैं सब पवित्र हो जाते हैं, तो सर गंगा जल हो जाता है। आपको लगता है कि छिटकने के आसार हैं क्या किसी के? देखो ये तो हर इलेक्शन में कुछ लोग जुड़ते हैं, हर इलेक्शन में जाते हैं, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है स्पेशली उत्तराखंड में जितने लोग हमारे साथ आए ज्यादातर हैं और वो उनमें से ज्यादातर लोग रचने बसने की कोशिश भी कर रहे हैं। इसीलिए तो भारतीय जनता पार्टी आज देश की सबसे बड़ी पार्टी है और उत्तराखंड की सबसे बड़ी पार्टी है। तो सर इस बात में मैं एक सवाल और आपसे पूछना चाहूंगा। आप तो देखिए अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ भी उस समय से आप लोग काम कर रहे हैं और यानी वो टीम अटल एक हुआ करती थी उस समय, उसके फैन से अब खंडूड़ी फैन एक टीम हुआ करती थी। खंडूड़ी जी के तो आप सलाहकार रहे हैं, आप निशंक जी के सलाहकार रहे हैं। तो ये सारे जो बड़े नाम जिसके बेसिस पे उत्तराखंड का बहुत सारा युवा एक साथ जुड़ा और एक तरह से कुछ भी कर गुजरने के लिए सड़क पे तैयार था। यानी सड़क पे का मतलब है कि वो डेवलपमेंट की ओर ज्यादा फोकस करने लगा। उस समय उसको ये लगने लगा कि हाँ भाई अब रास्ते आगे के खुलेंगे, इस तरीके की एक भावना जागृत होने लगी। वही अटल बिहारी वाजपेयी पार्लियामेंट में बोलते हैं कि जब उनकी सरकार गिराई थी कि चिमटे से भी मैं इस तरह की राजनीति को छूना जो है वो पसंद नहीं करूंगा। तो क्या सब वो जो सिद्धांत था अटल बिहारी वाजपेयी का वो आज भी बरकरार है, ऐसा लगता है आपको? देखिए अटल जी को मैं राजनीति का एक अति मानव व्यक्ति मानता हूं। कुछ लोग इस संसार में होते हैं और अति मानव होते हैं। अटल जी वो अति मानव थे जिन्होंने कि 26 पार्टियों की सरकार चलाई और एक एक पार्टी के दो दो टुकड़े हो गए तो दोनों टुकड़े अटल जी को सपोर्ट कर रहे थे। अटल जी के उस समय की परिस्थितियां अलग थी, आज की अलग है। तब हमारे को पूर्ण बहुमत नहीं था, आज हम तीसरी बार भी करीब करीब पूर्ण बहुमत लेके आ गए हैं। तो क्या हम ये माने कि पहले राम के हिसाब से चलते थे अब कृष्ण के हिसाब से चल रहे हैं? हम तो राम के हिसाब और कृष्ण के हिसाब दोनों चलते हैं। हम राम और कृष्ण को एक ही मानते हैं। हम तो ब्रह्म की बात करते हैं कि जो जड़ है, जो चेतन है, सब ब्रह्म है, जो संसार में है, जो हिंदुस्तान में है, सब भाजपा है, भाजपा ही हिंदुस्तान है। हमें तो जो कर्मियां हैं राजनीति में वो दूर करनी है और अपनी पार्टी आगे बढ़ानी। तो सर चलिए फिर उसी बात पे एक सवाल और है। करप्शन के चार्जेस लग रहे हैं सर, बेइंतहा लग रहे हैं। उत्तराखंड में आ जाते हैं, खासकर देहरादून में आ जाते हैं। मिनिस्टर्स पे भी लग रहे हैं, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटर्स पे भी लग रहे हैं, पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटर्स पे लग रहे हैं, लगातार लगते रहे। और कुछ तो केसेस जो है अब कोर्ट में भी जो है वो चले गए हैं, माने मान्य हो गए हैं। अब उसके ऊपर जो है सुनवाइयां चलेंगी, उसके ऊपर आगे के कार्यवाही चलेगी। अब जहां हम बात कर रहे थे कि जो पार्टी राम को मान रही है, कृष्ण को मान रही है, भ्रष्टाचार के विरोध में खड़ी हुई थी, एक पूरा जन सैलाब हुआ था, वहां पर ही भ्रष्टाचार के सबसे बड़े आरोप लगने लग गए हैं। आपका प्रश्न जायज है। हम तो राम राज्य की बात करते हैं और राम राज्य में जवाबदेही होती है। किसी ने हमें चिट्ठी नहीं लिखी कि आओ राजनीति करो। हम तो अपने आप राजनीति में आए हैं। कोई भी आदमी जो राजनीति में आता है कोई चिट्ठी नहीं लिखता। और हम तो फिर राम राज्य की बात करने वाले हैं। हम तो शुचिता की राजनीति के पक्षधर हैं। लेकिन जहां तक अभियोगों की बात है उस तरह उसमें दो बातें होती हैं। एक तो अभियोग लगते हैं और एक सत्यता होती है। जब तक अभियोग लग रहे हैं तब तक कोई कुछ नहीं कर सकता। जिस दिन अभियोग सिद्ध हो गए उस दिन भारतीय जनता पार्टी किसी को बगसती नहीं हो, चाहे अपना हो, चाहे पराया हो, चाहे छोटा हो, चाहे बड़ा हो। यदि अभियोग सिद्ध हो गया तो भारतीय जनता पार्टी बगसती नहीं। लेकिन अभियोग सिद्ध होने तक तो रुकावट क्रिएट कर सकती है ना। पब्लिक ये कहती है कि भाई पावर में भी है, लग भी रहा है, वो लोग मिनिस्टर्स भी है, वो लोग एडमिनिस्ट्रेटर्स भी हैं, तो वो तो अपनी पूरी ताकत लगा सकते हैं रोकने के लिए। तो हटते क्यों नहीं है उस समय? देखिए बात यह है कि हटने का एक क्राइटेरिया है। जिस दिन पार्टी को ये लग जाता है कि ये आदमी पे, इस आदमी पे जो चार्जेज लगे हैं उन चार्जेज में कुछ जेन्युइनिटी है, सत्यता है, तो आदमी उस आदमी से पार्टी अपने को किनारे कर देती है। लेकिन जब तक पार्टी के पास ठोस प्रमाण नहीं आते, और कुछ अभियोग ऐसे होते हैं जो विपक्षियों के द्वारा लगाए जाते हैं, जानबूझकर लगाए जाते हैं, पार्टी को घेरने के लिए लगाए जाते हैं। तो दो तरह के अभियोग हैं, एक जो सत्यता के नजदीक हैं और एक जो विपक्षी राजनीति के द्वारा लगाए जाते हैं केवल कटघरे में खड़े करने के लिए।
तो जो कटघरे में खड़े करने के लिए हैं उन पे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं, जो सत्यता के ऊपर है उसमें सरकारें ध्यान दे रही है और देंगी। ठीक है सर, तो चलिए ये भी देखने वाली बात होगी कि यदि जो अभियोग हैं वो साबित हो जाते हैं तो भाजपा किस तरीके से उनको छिटकती है या उनके साथ में उनको अपने पास में रखती है, सुधारती है, या जो भी है, ये एक अलग कहानी होगी। हम लोग इस पे जिस दिन ये चीज होगी हम लोग आपके साथ एक बार फिर से बात करना चाहेंगे, वार्तालाप करना चाहेंगे, देखिए ये कहा जाती है। अब सर, क्योंकि हमारा हमारा एक फॉर्मेट है सर जी, तो जब कोई चीज हो जाती है हम फिर से उसी बात आपके पास होना चाहिए। हाँ, अच्छा सर, अब आ जाते हैं देहरादून में वापस। मैं बचपन मेरा जो है, मैं पौड़ी गढ़वाल से हूँ, बवाल से पट्टी मेरा गांव है, परंतु मेरी जो पढ़ाई, शिक्षा, दीक्षा और जो मेरा रहन सहन सब देहरादून में हुआ। नेहरू कॉलोनी में मैं रहता था, रेस कोर्स में मैं पढ़ा हूँ, तेग बहादुर रोड में मेरा स्कूल था, फिर अजयपुर में मैं रहता हूँ। तो ये सब मेरा एक तरह से मेरा घर है। मैं घर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये समय था देहरादून में कि सुबह निकले, दिन में किसी के भी घर में खाना खा लिया, मुंह उठा के कहीं भी चले गए, जंगलों में चले गए, नदी में नहा लिए। और रिश्वना नदी जो आज की डेट में खाली पड़ी है उसमें मैं नहाया हूँ सर। ये लोगों को सुनने में बड़ा अचरज का लगेगा, मैं नहाया हूँ उसमें, मैं कूदा हूँ उसमें और नहाया हूँ। ऐसा भी समय रहा है कि जो उसके आसपास जिन लोगों ने अपने घर बनाए थे उनके सिलेंडर भेज जाते थे, तो हम लोग यहाँ अजयपुर के लड़के भागते थे उनके सिलेंडर्स को ढूंढने के लिए। तो ये समय रहा है बिल्कुल। लेकिन सर अब देहरादून की परिस्थिति बदल चुकी है। जहां यहाँ की टॉप मोस्ट टीम्स होती थी फुटबॉल की, आज के समय में फुटबॉल का फील्ड नहीं है बच्चे के पास। किसी गरीब का बच्चा आज की डेट में फ्री में खेल नहीं सकता। उसको कुछ पैसे देके ऐसे लोगों के पास जाना पड़ेगा जिनके पास जमीन है, जिन्होंने अपने खेतों को कन्वर्ट करके स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट्स में बना दिया है। इस तरीके की कोई भी चीजें हैं, गरीब का आदमी नहीं, बच्चा नहीं खेल सकता। तो ऐसी स्थिति, और प्रदूषण है। मैं अपने घर से यहां आने के लिए, जहां मैं 5 मिनट में पहुंचता था, आज की डेट में मैं गाड़ी में करीब से 10 से 15 मिनट मुझे लग जाते हैं। अभी देहरादून को क्या चाहिए ऐसी स्थिति में? सबसे पहली चीज जो देहरादून को चाहिए, जिससे कि ये वापस ना जाए, वो तो हम समझ सकते हैं, लेकिन कम से कम स्थिर तो हो जाए, सही तो हो जाए, ऐसी तो हो जाए कि हम अपने आप को सभ्य सोसाइटी कहें। आपकी चिंता जायज है, लेकिन मैंने पहले कहा था कि जिस समय राज्य बना उस समय इंफ्रास्ट्रक्चर और टाउन प्लानिंग में यदि ढंग का ध्यान दिया जाता और हर काम के लिए एरिया बांट दिए जाते तो ये दिक्कत नहीं आती। अब क्या कर सकते हैं? देखिए, मैं आ रहा हूँ उस पर। अब है क्या कि हम गांव को ले रहे हैं नगर में। पहले नगर पालिका थी, अब तो यहाँ महानगर हो गया। तो जो गांव आ गए उन गांव को ले रहे हैं, और दूसरा जो है उसके लिए जो हम चाहे वो खेल का मैदान हो, चाहे हॉस्पिटल बनाने के लिए हो, यहाँ तक कि पानी के ट्यूबवेल लगाने के लिए भी जगह नहीं मिल रही है। तो हमारी प्रायोरिटी 2 होनी चाहिए। इस देहरादून को जो सिटी ऑफ ग्रे हेयर्स एंड ग्रीन एजेस कहा जाता था, जो सिटी ऑफ एजुकेशन एंड रिटायर्ड पर्सन कहा जाता था, उसको यदि बचाना है, पुराना देहरादून लाना है, तो उस पुराने देहरादून, कौन सा देहरादून, जब हम छत में जाते थे तो जो बाहर से हमारे दोस्त आते थे हमारे छत में जाके कहते थे कि ये तो इस शहर कैसा शहर है, हर मकान जो है पेड़ों से घिरा हुआ है। अब वो पेड़ नहीं दिखाई देते, जंगल दिखाई देता है, लेकिन सीमेंट का जंगल दिखाई देता है। हमने वो ग्रे हेयर एंड ग्रीन हेजेज का, वो एजुकेशन का, वो एकेडमी का फिर वातावरण लाना है। तो जो हो गया उसको तो हम तोड़ नहीं सकते, लेकिन जितनी भी लैंड हमारे पास है उस लैंड का प्रिजर्वेशन करना पड़ेगा। सरकार को उसको अपने केयर में लेना पड़ेगा। कहीं पे स्कूल, कहीं पे खेल का मैदान, कहीं पे वॉकिंग स्ट्रिप, कहीं पे इस तरह वो ग्रीनरी जितनी भी वो बचानी पड़ेगी। एक तो वो है। दूसरा, देहरादून का एक सौभाग्य है कि ये ढलवा जमीन है और यहाँ कभी वाटर लॉगिंग नहीं होता था। अब यहाँ वाटर लॉगिंग होने लग गया है। जरा सी बारिश होती है तो वाटर लॉगिंग हो जाता है। तो वो जो वाटर लॉगिंग खोल के यदि हम कर दें तो यहाँ सफाई की तो समस्या खत्म हो जाएगी। और दूसरा, जितना भी स्थान बचा है या रिस्पन्ना और बिंदाल के चारों तरफ जो ग्रीनरी हम डेवलप कर सके तो वो ग्रीनरी आ सकती है। और जो बची हुई जमीनें हैं उसमें हॉस्पिटल भी बन सकते हैं, उसमें जो है खेल के मैदान भी बन सकते हैं, वहाँ घूमने के लिए पार्क भी बन सकते हैं। अभी ऐसा नहीं, अभी भैंस पानी में नहीं गई है। अभी जो है जमीनें हैं उनका प्रिजर्वेशन करके, उनका ब्यूटिफिकेशन करके
उनका सौंदर्यीकरण करके और उनको अकॉर्डिंगली डेवलप करके वो समस्या अभी दूर हो सकती है। हाँ, यदि जल्दी हमने शुरू नहीं करी तो भविष्य में एक विकराल समस्या आ जाएगी और पूरा का पूरा देहरादून एक जो है बस्ती बन जाएगा और तब बहुत दिक्कत हो जाएगी। देखिए, आपने बात करी कि कुछ जो जमीन बची है उसका ब्यूटिफिकेशन होगा, उस पर डेवलपमेंट होगा, उसमें कई सारी चीजें होंगी, लेकिन क्या पब्लिक को, आम आदमी को, एक गरीब आदमी को उसका एक्सेस मिलेगा? क्योंकि जैसा हम देखते हैं, कोई भी बड़ी चीज बनी, बड़ा पार्क बना, उसके ऊपर गेट लगा दिया जाता है। अब तो यह है कि मंदिर के बगल वाले जो पार्क थे उसके ऊपर वो खेलने के लिए एक पार्क था। मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल रखता हूँ। अजयपुर में आप जाएंगे, शिव मंदिर है, शिव मंदिर के बगल में एक बहुत बड़ा झोड़ हुआ करता था। उस झोड़ में जब पानी नहीं होता था, बच्चे वहां पे क्रिकेट खेलते थे, फुटबॉल खेलते थे। फिर एक नया एक प्रोजेक्ट आता है कि हम यहाँ पे स्विमिंग पूल बनाएंगे, उस स्विमिंग पूल में सिर्फ मच्छर मैनचेस्टर खेलते हैं और कुछ नहीं होता है। ठीक, अब क्या है कि उसमें घूमने के लिए, इन सब चीजों के लिए एक गेट लगा दिया गया है, उस पर ताला मार दिया गया है। वो ताले के लिए पहले ताले वाले को ढूंढना पड़ता है और फिर उसके बाद आप अंदर जा सकते हैं। तो एक पार्क जो जिसमें सबकी डायरेक्ट एंट्री थी, जो कि नेचुरली क्रिएटेड था, उसको आपने लिया, उसने इंक्लोजर कर दिया, एक कंस्ट्रक्शन कर दिया, वो कंस्ट्रक्शन वेस्ट हो गया और वो पूरी की पूरी जगह जहां पर उस जगह के बच्चे खेल सकते थे वो अब उनके हाथ से चली गई। नहीं, वो आपकी बात सही है, लेकिन ये भी हमें मानना पड़ेगा तब आबादी कम थी, अब आबादी उससे कई 100 गुना ज़्यादा बढ़ गई है, तो वो समस्या है। लेकिन एक दिक्कत ये है कि अब हम सब कुछ सरकारों के भरोसे मानने लग गए। यदि हमारे मोहल्ले का पार्क है तो हमारे को सोशल पार्टिसिपेशन चाहिए, पीपुल्स पार्टिसिपेशन चाहिए। जब सरकार और पीपुल्स पार्टिसिपेशन करके देहरादून के लिए चिंतित होंगे तो कोई कारण नहीं है कि देहरादून सुंदर ना बने, देहरादून रहने लायक ना पड़े। पीपल्स पार्टिसिपेशन को आवाज कैसे मिलेगी सर? पीपल्स पार्टिसिपेशन को आवाज तो जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो एनजीओज हैं, उनके माध्यम से हम लोग जिस मोहल्ले में पार्क है उस मोहल्ले की संस्थाएं बना करके सरकार का और पीपल्स का पार्टिसिपेशन हो, कुछ काम उस क्षेत्र के लोग करें, कुछ काम सरकारें करें, कुछ काम म्यूनसिपलिटीज करें, कुछ काम जिला परिषद करे, और हमें ऐसे स्पॉट ढूंढने पड़ेंगे जहां से शुरू करना पड़ेगा। और देहरादून में बहुत बड़ी संख्या में एनजीओ है, उनको भी काम मिलेगा। तो आप, अगर मैं बात करूं, प्रकाश सुमन ध्यानी जी इसके पक्ष में हैं, इस चीज के पक्ष में है कि पब्लिक पार्क्स या पब्लिक बच्चों के लिए, आगे के लिए अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए, खेलने के लिए फ्री स्पेसेस होने चाहिए। दूसरी बात इसी के साथ जोड़ रहा हूं सर, एक्स्ट्रा पब्लिक सर्विस चार्जेस कम हो जाने चाहिए। पानी के चार्जेस बढ़ गए बहुत ज्यादा, बिजली के बढ़ गए बहुत ज्यादा, ठीक है, कूड़ा निस्तारण जो है वो अभी ढंग से नहीं हो पा रहा है, सड़क के किनारे में सारा कूड़ा दिखता है हम लोगों को। ये सारी चीजें जो हैं, और जैसे कि बात करें, एक बहुत बड़ा काम हुआ, ठीक है, पिछले 10 साल में एक काम जरूर हुआ कि कूड़े को उठा के घर से ले जाने की एक बात शुरू हुई। वो एक प्रोसेस चालू हो गई, लेकिन वो प्रोसेस एंड कहां पे जाके होगी? ये बात, पब्लिक चार्जेस कम होने की संभावनाएं है, पब्लिक ज्यादा रेस्टफुली रह पाएगी, ये इसके पक्ष में है प्रकाश सुमन ध्यानी। देखिए, जहां तक कूड़े की समस्या है उसमें तो मैं समझता हूँ चार्जेस बहुत ज्यादा नहीं है ना, उसमें चार्जेस नहीं है, पर 50 रुपए करीब लेते हैं उठाने के। प्रॉब्लम दूसरी है उसमें। प्रॉब्लम यह है कि जो कूड़े का जहां इकट्ठा होता है, ये सहसपुर के पास जो ग्राउंड है, वहां उस कूड़े का निस्तारण नहीं हो पा रहा है, उसकी श्रेडिंग नहीं हो पा रही है, और उसका जो है दोबारा से उसको क्या प्रोडक्ट बनाया जाए, वो वाला प्लांट सक्सेस नहीं हो पा रहा है। उसको देखना चाहिए, और यदि वो सक्सेस हो गया तो कूड़ा, क्योंकि वहाँ जगह होती तो उठाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, और ये इतनी बड़ी समस्या नहीं है कि जो पूरी न की जा सके। इसको किया जा सकता है, थोड़ा मैनेजमेंट ठीक होना चाहिए और थोड़ा वहाँ मशीनें अप टू द मार्क्स लगनी चाहिए, तो वो जो है प्रोसेसिंग हो जाएगी उसकी। तो क्या हम ये मान सकते हैं, आपसे वैसे सवाल पूछ रहा हूँ, आप तो खैर हम लोग जब थे भी नहीं तब से आप सवालों के जवाब दे रहे हैं, और मैं ये चाहूंगा कि इसका सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा, टालिएगा नहीं, कि क्या भविष्य में हम इस तरह की कोई व्यवस्था देख सकते हैं और जल्द? देखिए, जहां तक ये मानना है कि वास्तव में पिछले कुछ सालों में बिजली पानी के चार्जेस बहुत ज़्यादा बढ़े, लेकिन फिर भी यदि हम नेशनल प्रोस्पेक्ट्स में देखें तो अभी हमारे यहाँ के चार्जेस बहुत सारे राज्यों से कम है। लेकिन यहाँ हमें तो अपना है, यहाँ ज़्यादा बढ़े, लेकिन अभी सरकार ने, धामी जी की सरकार ने अभी ये देखा है कि यूपीसीएल ने अपने चार्जेस बढ़ाने के लिए
बोला और सरकार ने उसको मंजूरी नहीं दी। ये भी देखना पड़ेगा। मैंने स्वयं पिछले दिनों कहा था कि पानी के चार्जेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए, मुख्यमंत्री जी ने उस पर रोक लगाई है। तो बिजली पानी के चार्जेज हैं, हाँ, जो ज़मीनों के चार्जेज हैं उसमें जो रेवेन्यू लगता है, रजिस्ट्री पे जो रेवेन्यू लगता है वो बार बार बढ़ा है, लेकिन उसका कारण यह है कि सप्लाई और डिमांड की बात है। ज़मीनें कम रह गई हैं, लोग ज़्यादा आने लग गए, तो ये एक नेचुरल उस वजह से ज़मीन के दाम बढ़ रहे हैं। तो जब लोग महंगी ज़मीन ले रहे हैं तो उसका जो हिस्सा थोड़ा यदि सरकार को मिल रहा है, आखिर सरकार पैसा कहाँ से लाएगी? तो इतना अफोर्ड कर सकते हैं तो थोड़ा बहुत वो बढ़े हैं, लेकिन वो मुझे लगता है कि डिमांड एंड सप्लाई को देख के वो भी गलत नहीं है। ठीक है सर, एक बड़ा अहम सवाल मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं। रिसेंटली देहरादून में बदमाशी बढ़ी है, चोरियां बढ़ी हैं और उसकी जवाबदेही घटी है। एक और मुद्दा जो पहले चलता था अंदर का और बाहर का, यानी यहीं के लोग और बाहर के लोग, बाहरी लोग बहुत ज्यादा आए हैं और बाहरी लोगों में ही बाहरी लोग, यानी मैं उनके विषय पे बात नहीं कर रहा हूं जो यहाँ पे बस रहे हैं या जो यहाँ पे परचेजिंग कर रहे हैं, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जो कि यहाँ पे बिना किसी रजिस्ट्रेशन के, बिना किसी एक आइडेंटिफिकेशन के आ रहे हैं और ये लगातार आ रहे हैं। इसके ऊपर कोई न चेक है न जवाबदेही है। एक बहुत पहले बात हुई थी कि उत्तराखंड में कौन कौन यहाँ के लोग होंगे, मूल निवास की बात हुई थी। सर आप तो सरकार का हिस्सा रहे हैं, मूल निवास खंडूड़ी जी के समय में एक ऐसी बात हुई थी और लोग बेइंतहा खुश थे। मैं स्कूल में स्कूल कॉलेज की तरफ में अग्रसर था और एक फैन ग्रुप हुआ करता था पूरे ऑल ओवर इंडिया, एक खंडूड़ी जी का फैन ग्रुप हुआ करता था। उस समय ऑर्कुट चला करता था, उसमें वो एक फैन ग्रुप हुआ करता था और इस तरह की बातें हुआ करती थी। अब ना वो बातें रह रही हैं, ना वो मूल निवास है। बाहर के लोग यहाँ पे जो हैं, जो अनआइडेंटिफाइड हैं वो हैं, चोरी बढ़ रही है, गुंडागर्दी बढ़ रही है, बच्चों की सेफ्टी खतरे में है, मोहल्लों की सेफ्टी खतरे में। आपने इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आप पूछ दिए तो उनको जितना मैं याद रख पाया हूँ मैं पूछता हूँ। मैं पूछ लूंगा फिर से पूछूंगा। आपने कहा कि पहले तो कि लॉ एंड ऑर्डर का मामला है क्या? लॉ एंड ऑर्डर में आप देखेंगे कि ज़्यादातर क्राइम बाहर के लोगों के द्वारा, और वो लोग कैसे आ रहे हैं? स्थिति यह है कि उत्तर प्रदेश में जो जीवन जीने के साधन हैं, जो उत्तराखंड से लगा हुआ उत्तर प्रदेश है, उसमें कम है। वहाँ चिकित्सा की व्यवस्था कम है, बिजली की व्यवस्था कम है, सफाई की व्यवस्था कम है, तो वो आसानी से इधर जो लगे हुए जिले हैं उत्तर प्रदेश के, वो लोग यहाँ आ जाते हैं। दूसरा क्या होता है कि जो आदमी, जैसे हम लोग गढ़वाल में थे। बस सर एक सजेस्टिव क्वेश्चन मैं पूछ लूं इसमें, क्योंकि ये फिर खो जाएगा। आपने बिल्कुल सही बात करी कि वहां के लोग जो है चिकित्सा के बेसिस पे यहाँ पे आ जाते हैं, बाकी सारी चीजों में यहाँ पे आ जाते हैं। उत्तराखंड जो है वो लाइबिलिटी स्टेट है, पैसे लेता है, उसके बाद अपनी चीजों को पूरा करता है। हम उसके बेसिस पे बना रहे हैं, तो क्या यहाँ के व्यक्ति को प्रथम उसमें अधिकार नहीं मिलना चाहिए? ये चीज होनी चाहिए कि नहीं होनी? देखिए, जहां तक चिकित्सा की बात है तो चिकित्सा में कोई स्टेट किसी को मना नहीं कर सकती, क्यों? जीवन जीने की बात है तो चिकित्सा के देनी पड़ती है। अब ये क्योंकि पश्चिम उत्तर प्रदेश में कोई अच्छे हॉस्पिटल नहीं है और देहरादून में हॉस्पिटल है, तो वो एक भार है, लेकिन एक बुराई है, लेकिन वो आवश्यक बुराई है, हमें उसको देना पड़ेगा। यदि वो कहीं के भी हैं, हमारे देश के लोग हैं, यदि उनको सही चिकित्सा वहाँ नहीं मिल पा रही है तो यहाँ देना है, और उसको हम डिनाई भी नहीं कर सकते, वो तो देना पड़ेगा। जहाँ तक क्राइम की बात है, क्राइम वो लोग नहीं कर रहे हैं जो अपनी चिकित्सा करने आ रहे हैं यहाँ। क्राइम वो लोग कर रहे हैं जो योगी जी के डर से वहाँ से भाग के यहाँ छूटने आ रहे हैं। और यहाँ वो नेचर थी नहीं क्राइम की, यहाँ पहले से नहीं था। तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि जो लोग यहाँ पिछले उत्तराखंड बनने के बाद बस गए हैं बस्तियों में या कहीं भी जो बस गए हैं, उनका आइडेंटिफिकेशन किया जाए। कुछ ये भी समस्याएं, यहाँ के वोटर है, वहाँ के वोटर है, एक ही जगह वोटर हो सकता है, देश में दो जगह तो हो नहीं सकता है। ये आइडेंटिफिकेशन से हो जाएगा। और कुछ लोगों ने ये कर रखा है कि यहाँ के भी राशन कार्ड बना रखे हैं, वहाँ भी बना रखा है, तो ये जो है ऑनलाइन सब चीज़ें हो जाएगी तो अपने आप समाप्त हो जाएगा। लेकिन उसके लिए आइडेंटिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। दूसरा जो ट्रैफिक और क्राइम की बात है, ये पुलिस का मामला है। हमारी पुलिस की ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट
पहले जब राज्य बन गया तो फिर भी हम मुरादाबाद जाते थे पुलिस ट्रेनिंग के लिए। अब नरेंद्र नगर में बना। लेकिन मैं समझता हूं कि यदि क्राइम कम करना है, ट्रैफिक कंट्रोल करना है, तो हमारे को पुलिस की ट्रेनिंग पे ध्यान देना पड़ेगा, उसको ट्रेंड करना पड़ेगा। जब पुलिस ट्रेंड हो जाएगी तो ये समस्या अपने आप में समाप्त हो जाएगी। तो ठीक है सर, अब मैं आपसे एक तरह से इसको बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं उसे, फायर राउंड जो होता है, कोई फायर राउंड है। मैं आपसे दो चीजें बोलूंगा तो आप मुझे बताइए उससे आपका क्या है, मूल निवास या स्थायी निवास? देखिए, मूल निवास और अस्थाई निवास में अब तो अमलगमेशन हो गया है। मूल निवास अलग चीज है और अस्थाई निवास अलग चीज है। अस्थाई निवास तो आप किसी को भी दे सकते हैं, जो भी अस्थाई रूप पावर से। किसकी रहनी चाहिए था? अस्थाई निवास वो है जो कोई अस्थाई रूप से यदि राज्य बनने से यहाँ रह रहा है तो रह सकता है, और कोई 370 तो लगी नहीं है यहाँ की, कोई रह नहीं सकता तो रह सकता है। अधिकार किसे मिलने चाहिए, मूल निवास या स्थायी निवास? मूल निवास के जो अधिकार है वो तो दूसरे को मिल ही नहीं सकते। तो ये होना चाहिए। नहीं, मूल निवास तो था लेकिन उसको शिथिल कर दिया गया है ना। शिथिल कर दिया गया। तो मूल निवास तो था, जैसे स्पेशली उस समय फौज में कुछ मार्शल कौम जाती थी, तो हमारे को जो मूल निवास अंग्रेजों के समय में हुआ था, तो इसलिए हुआ था कि जो वायु के दबाव के कारण पहाड़ में रहने वाले आदमी की ऊंचाई कम होती थी, उसके शारीरिक नापतोल नीचे के आदमी से कम होती थी, क्योंकि वायु का दबाव होता है। तो इसलिए उसमें कहा कि हम किसको देंगे वो रिजर्वेशन, मार्शल कौन कौन मानी जाएगी। तो गढ़वाल रेजिमेंट और कुमाऊं रेजिमेंट जब बना तो उनके हाइट में, वजन में ये जो चीजें दी गई उसके लिए मूल निवास हुआ। दूसरा क्या है, ये सामरिक महत्व का क्षेत्र था। 1962 के बाद इसके सामरिक महत्व का हमें पता चला, जब चाइना एग्रेशन हो गया तो वो वहां कौन बसेगा, उस लाइन में कौन बसेगा, वो मूल निवासी बसेगा, बाकी नहीं बसेगा, ये तय हुआ था। लेकिन धीरे धीरे मूल निवास कमजोर हुआ, लेकिन कुछ चीजों में अभी भी। तो अभी आपको क्या लगता है कि मूल निवास, मैं सिर्फ ये सर ये बोल रहा हूँ कि मूल निवास या स्थायी निवास में आप सिर्फ ये बताइएगा कि मूल निवास ज्यादा रहना चाहिए, ज्यादा शिथिल ना हो, ताकतवर रहना चाहिए? देखो, मैं ये मानता हूँ, इसमें बहुत क्लियर कट मेरा कंसेप्ट है जी, कि मूल निवास और अस्थायी निवास एक ही चीज है। लेकिन जो मूल निवासी है उसका वो मूल निवासी अस्थायी निवास प्रमाण पत्र भी हो, और अस्थायी निवास प्रमाण पत्र केवल अस्थायी निवास प्रमाण पत्र हो, लेकिन मूल निवास प्रमाण पत्र दोनों हो, तभी बात सुलझ सकती है, नहीं तो ये एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मुद्दा है। ठीक है सर। अच्छा, देहरादून या गैरसैंण? देखिए, अब तो हम तो मान चुके हैं कि देहरादून राजधानी रहेगी और गैरसैंण हम मन की बात, नहीं हमारे एक आंदोलनकारी के मन की बात क्या रही होगी? आंदोलनकारी के मन की बात नहीं है। मैं बीजेपी का कार्यकर्ता हूं और हम ये मान चुके हैं कि ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण रहेगी और अस्थायी राजधानी देहरादून बन जानी चाहिए, जो हालांकि अभी नहीं है, लेकिन अस्थायी राजधानी देहरादून बन जानी चाहिए। इसमें कोई हैंकी पैंकी नहीं होना चाहिए और इसमें ज़्यादा लटकाना नहीं चाहिए, ये कोई मुद्दा नहीं है। हाँ, डेवलपमेंट होना चाहिए पहाड़ का, और वो डेवलपमेंट तभी होगा जब वहाँ गैरसैंण राजधानी को कुछ अधिकार भी दिए जाने। लेकिन गैरसैंण अस्थायी राजधानी, वो ग्रीष्मकालीन राजधानी, जैसे अब इतना बड़ा महाराष्ट्र है तो वो विदर्भ में भी होता है और नागपुर में भी विधानसभा बैठती है और बॉम्बे में भी बैठती है, तो कोई इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अच्छा सर, बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है। तो देहरादून ज्यादा एडमिनिस्ट्रेट कैपिटल था या लखनऊ, आपने देखा उस समय वो ज्यादा वेल एडमिनिस्ट्रेट कैपिटल था? देखिए, न तो लखनऊ था न देहरादून है लेकिन वी आर बेटर देन लखनऊ। अच्छा, उस समय के लखनऊ से भी जब? हाँ बिल्कुल, वी आर बेटर देन लखनऊ, क्योंकि लखनऊ अप्रोचेबल भी नहीं था और यहाँ की ब्यूरोक्रेसी भी अप्रोचेबल है अपेक्षाकृत लखनऊ के, और यहाँ का सरकार भी अप्रोचेबल है अपेक्षाकृत लखनऊ के। तो आई थिंक कि हम 20-21 साल का जो टाइम हुआ, वी आर फॉरवर्ड टू लखनऊ। आज आप यूपी की पर कैपिटा इनकम, हमारी पर कैपिटा इनकम को देख लीजिए, आबादी के हिसाब से उनकी सड़कें और हमारी सड़कें देख लीजिए, उनकी बिजली और हमारी बिजली का उत्पादन देख लीजिए, उनके पानी की स्थिति हमारे पानी की स्थिति देख लीजिए, उनकी ग्रीनरी हमारे ग्रीनरी की स्थिति देख लीजिए, उनका इंडस्ट्रियलाइजेशन हमारा आबादी के हिसाब से देख लीजिए। तो अब वहाँ तो रेल भी है ना, रेल हमारी प्रॉब्लम है, पहाड़ में तो इतनी चढ़ नहीं सकती।
लेकिन उनकी सड़कें और हमारी सड़कें देख रहे हो, उनका ट्रांसपोर्ट हमारा ट्रांसपोर्ट देखते हैं, उनका ह्यूमन रिसोर्स हमारा ह्यूमन रिसोर्स। तो उत्तराखंड बनने के बाद निराशा की बात नहीं है, हम आगे बढ़े हैं, उत्तर प्रदेश से भी आगे बढ़े हैं, और हम अब पूरे देश में, मुझे लगता है कि यदि ठीक ढंग से हमने किया तो वी कैन डू इट, कि हम मॉडल स्टेट हों इस देश के। और वो समय दूर नहीं है जब हम मॉडल स्टेट होंगे। हमें कुछ मेजरमेंट करने पड़ेंगे और उन मेजरमेंट पे बड़ी सख्ताई से चलना पड़ेगा। सरकारें किसी की भी हो, वो जो मेजरमेंट बन जाए उनको नकारा न जाए, ऐसे मेजरमेंट करने पड़ेगा। अच्छा सर, एक सवाल और मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मैं शायद 2 सवाल और आपसे पूछूंगा, ये आपकी अपनी उस पे, क्योंकि आप देखिए, आप, मैं ये भी बता दूं दर्शकों को कि सर की कई किताबें भी आ चुकी हैं, और एक साइंस के स्टूडेंट होते हुए भी दर्शन शास्त्र पर लिखा उन्होंने, और उसको बड़ा माइन्यूटली इस तरीके से, वो हम अपने अपने अगले इंटरव्यू में कवर करेंगे उस किताब के विषय में। तो मैं इस वजह से जानना चाहता हूं सर, उससे आपके सब्जेक्ट से अलग है, लेकिन आप राजनीतिज्ञ भी हैं, इसलिए मैं ये जानना चाह रहा हूं कि सबसे बढ़िया इकोनॉमिस्ट प्रकाश सुमन ध्यानी जी की नजर में कौन रहा है, हिंदुस्तान के परिप्रेक्ष्य में बात करें? देखिए, इकोनॉमिस्ट तो बहुत हुए हैं। आप किसको आपको लगता है कि जिसने चेंज? मैं तो रघुराज रमन को मानता हूँ। ये आप बड़ा खतरनाक आपने जवाब दिया है सर, ये तो बड़े लोग आप ही नहीं हो सकते। नहीं, कोई बात नहीं। जो ये इकोनॉमिस्ट के, वो पॉलिटिशियन नहीं थे, पर वो रघुराज जो है वो अच्छे इकोनॉमिस्ट, मैं उन्हें मानता हूँ। और इसमें मेरी व्यक्तिगत पसंद है वो। ये दूसरी बात है कि कोई पसंद करे ना करे, लेकिन मैं पसंद करता हूँ। अच्छा, और लास्ट सवाल सर मेरा, आजादी से लेकर अब तक सबसे बढ़िया फाइनेंस मिनिस्टर सर कौन रहा? सबसे बढ़िया फाइनेंस मिनिस्टर, अब ये सोचने का विषय है। इस पे मैंने कभी बढ़िया क्या और घटिया क्या, तो बात यह है कि पहले तो ये होता था कि 5 ईयर प्लान होते थे। उस 5 ईयर प्लान के फाइनेंस मिनिस्टर को आप आज के फाइनेंस मिनिस्टर से कंपैरिजन नहीं कर सकते। उस समय कॉम्प्लिकेशन कम थे, अब ज़्यादा हैं। उस समय खुली इकोनॉमी नहीं, हम नेशनलाइजेशन की तरफ थे। अब हम प्राइवेटाइजेशन की तरफ हैं, बल्कि अब ग्लोबलाइजेशन की तरफ हैं। तो ये एक टफ क्वेश्चन है, और उसमें किसी को ऊंचा और किसी को नीचा दिखाने वाली बात भी नहीं होनी चाहिए। उस पर मैं कुछ बोलना भी नहीं चाहूँगा। चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने इतना समय दिया हम लोगों को। कुछ सवाल ऐसे जरूर हैं जिसके विषय में हम आपसे वापस मिलेंगे, जो आपने आज बात करी है, जरूर तो आगे की स्थिति को देखेंगे। और ये एपिसोड्स अब लगातार चलते रहेंगे। देश, विदेश, राज्य, इसके विषय में मिस फायर 3 में हम आपको नई नई कहानियां भी लेके आएंगे आपके साथ में। हम उत्तराखंड की कई छुपी हुई दास्तानें भी आपके पास लेके आएंगे। साइंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी कई यहां पर आयाम डिस्कस होंगे। तो देखते रहिए, बने रहिए टैपिंग्स के मिस फायर 3 के साथ। नमस्कार।